तो जैसा हम सब जानते हैं ठंड का मौसम है और मैं घुसा हुआ हूँ रज़ाई के अंदर। तो आइए आपके लिए वीडियो बनाते हैं और अनलॉक करते हैं अमेज़न का ऑर्डर। तो ये वो ऑर्डर है जो मैंने किया था अभी हाल फिलहाल में। ये है एक वॉच, बहुत अच्छा लग रहा था देखने में। अनबॉक्सिंग के बाद बताता हूँ कि आखिरकार ये वॉच कैसी दिखती है। इसकी कॉस्ट है ऑलमोस्ट 6000। प्रोडक्ट है चाइना से, बट ये इंडिया से डिलीवर होगी आपके यहाँ कर्नाटका से। ये है इसका केस दोस्तों, जो बहुत ही सॉफ्ट है, टू बी ऑनेस्ट बहुत ही सॉफ्ट है। और अगर मैं इसे ओपन करूं तो ओह, पैकिंग काफ़ी रॉयल लग रही है इसकी। और इसके अंदर एक कॉटन का कपड़ा भी है जिससे आप साफ कर सकते हैं चीज़ों को। एंड दिस इज योर वॉच, लुक्स लाइक प्रिटी। लेट मी ओपन फॉर एवरीवन। मैं इसको खोल के आपको दिखाता हूँ अभी। तब तक मैं ये दिखाता हूँ आपको, इसकी जो केस है वो काफ़ी सुंदर है और काफ़ी, जैसे मतलब विनर, शायद इसकी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी होगी। और दिस इज द वॉच दैट वी हैव, लुक्स लाइक प्रीटी अमेजिंग। और इसके अंदर रेडियम भी है। सो आई विल शेयर अनदर वीडियो वे यू कैन लुक हाउ एग्जैक्टली द परफॉर्मेंसेस। थैंक यू सो मच, स्टे ट्यून विद सोनू सब कुछ, हर घर में एक।